हेलो फ्रेंड, तो कैसे हैं आप लोग। आर्या डिजिटल में आप लोगों को स्वागत है। वीडियो अच्छे लगे तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कर दीजिएगा। आज मैं बताने जा रहा हूं कि स्क्रीन रिकॉर्डिंग पे आप लोग साउंड कैसे लाएं। चलिए मैं पहले आप लोगों को दिखाना चाहता हूं कि स्क्रीन रिकॉर्डिंग करने से आप लोगों को किस तरह का प्रॉब्लम फेस होता है। देखिए मैं इस तरह का अभी आपका वीडियो स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ। उसमें देखिए मैं बंद किया, उसके बाद मैं आपको दिखा रहा हूँ कि इसमें देखिए आपका एक थोड़ा भी साउंड नहीं आ रहा है, थोड़ा भी साउंड नहीं आ रहा है। इसमें आप लोगों को साउंड लाने के लिए आप लोगों को क्या करने पड़ेगा, चलिए मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। सबसे पहले आप लोगों को ऊपर से नोटिफिकेशन लाने पड़ेगा। उसके बाद आप लोगों को स्क्रीन रिकॉर्डिंग पे जाइए, क्लिक कीजिए। उसके बाद आपका सेटिंग में जाइए। उसके बाद आप लोगों को आने पड़ेगा साउंड में आइए। उसके बाद म्यूज़िक में जाइए। ये आपका काम हो ही है। बहुत ही आसानी तरीके से आप इसमें आप देखिए मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग चालू कर रहा हूँ। हेलो हेलो हेलो, देखिए मैं आपका स्क्रीन रिकॉर्डिंग चालू किया हूँ। अब देखिए बंद किया। हेलो हेलो हेलो, देखिए ये आपका वर्क करने लगा। मैं आपका स्क्रीन रिकॉर्डिंग चालू किया हूँ। अब देखिए बंद किया। थैंक यू। वीडियो अच्छे लगे तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। थैंक यू।